अब इन चीजों को जितनी तफसील के साथ हम बता रहे हैं, मकसद ये है कि हम बुराई से बच जाएं, बुराई से बच जाएं, जादू जिन्नात के असरात से बच जाएं, और जो सही चीज है उस पर अमल पैरा हो। लोग परेशान रहते हैं क्या करें, और मुख्तलिफ तरह के लोग गलत तरीके से इलाज करके लोगों को नोच नोच के खाते हैं, और इसी तरह से कुछ लोग परेशान हाल रहते हैं, समझ में नहीं आता क्या किया जाए। तो शरीयत में जब ये बातें हैं, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि कुरान और हदीस की बातों को आप तक पहुंचाएं, ये हमारी जिम्मेदारी है। दूसरी बात यह है, शिर्क व कुफर से आपको बचाएं। इसके जरिए से ये नहीं कि जादू कैसे होता है, कैसे किया जाता है, तो आपको ये जादू हम सिखा रहे हैं। नहीं, जादू सिखा नहीं जा रहा, बल्कि उससे रोका जा रहा है कि नहीं करना। قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا الرحمن الرحيم وبنستعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرات گرامی جادو اور جنات کی حقیقت اور علاج کے تعلق سے بات چل رہی ہے جادو کی مختلف قسمیں ان کی علامات اور ان کے علاجات کے تعلق سے بات چل رہی ہے اس ضمن میں ہم نے تقریباً پانچ طرح کے جادو اور ان کے علامات اور علاج معلوم کیے جادو کی چھٹی قسم ہے سحر ہواتف یعنی چیخ و پکار ایسا جادو جس کی وجہ سے وہ ڈراؤنی آواز سنے چیخ و پکار آؤ بکا سنتے رہیں اس کی کچھ علامات یہ ہیں کہ اس کو خوفناک خواب مسلسل آئے ڈراؤنا خواب خوفناک خواب مسلسل اس کو آئے خواب میں اسے یوں لگے جیسے کوئی اس کو پکار رہا ہے آواز دے رہا ہے پکار رہا ہے اور کبھی حالت بیداری میں بھی کچھ آوازیں سنائی دے یا کوئی شخص نظر آئے کہیں کچھ آواز اس کو سنائی دے کسی اور کو سنائی نہ دے لیکن اس کو آواز سنائی دے غائب سے اور دل میں وسوسہ آنا بار بار مختلف طرح کے خیالات وسوسے دل میں آنا اور دل میں گھٹن محسوس ہونا مطلب ایک طرح کے قلق و اضطراب کی کیفیت دل میں کوفت اور گھٹن ہونا کوئی پریشان نہیں کچھ بھی نہیں ہے لیکن اس کو جیسے چین نہیں ہے سکون نہیں ہے گھر میں ہے باہر ہے کام کاج میں ہے لیکن سکون نہیں ہے ایک طرح کی کیفیت کوفت کی کیفیت یا پریشانی اور قلق و اضطراب کی کیفیت اس کے دل پہ طاری ہو اپنے دوست احباب سے بات کرتے ہوئے شک کرنا شبہ کرنا شک و شبے کے بہت زیادہ وہ عادی ہو جائے خواب میں اس کو یوں لگے کوئی کوئی بلندی سے اس کو گرا رہا ہے یا کوئی چوٹی سے لے جا کے اس کو پھینک رہا ہے یہ خواب میں اس کو موزی جانور دکھائے دیں سانپ ہیں درندے ہیں یہ اس کو ڈس رہے ہیں بھگا رہے ہیں اس کا پیچھا کر رہے ہیں تو یہ سمجھ لیجئے کہ اس طرح کے جادو کو سحر ہواتف کہا جاتا ہے تو اس کا بھی علاج وہی ہے جس طرح سے ہم نے اس سے پہلے معلوم کیے کہ سحر تفریق میں جس طرح کے علاج ہوتا ہے اس میں بھی اسی طرح کا علاج کرنا چاہیے خصوصی طور پر سوتے وقت اس کو چاہیے کہ یہ عمل مسلسل کریں پابندی کے ساتھ کیا کریں وضو بنائیں سونے سے پہلے وضو بنائیں اور ممکن ہو سکے تو بہتر رہی ہے کہ آج کل تو لیٹ سوتے ہیں کہ آپ دو رکعت تہجد پڑھیں یا چار رکعت تہجد پڑھیں آپ کو ممکن ہو تو اگر آخری رات میں نہیں اٹھ رہے ہیں تو
क्योंकि तहज्जुद आप शुरू रात में भी पढ़ ले सकते हैं। फिर उसके बाद वितर पढ़ें, वितर पढ़ने के बाद बिस्तर पे जाएं तो आप सबसे पहले आयतुल कुर्सी पढ़ें, आयतुल कुर्सी पढ़ें, आमना रसूल पढ़ें, आयतुल कुर्सी आमना रसूल एक बार, फिर उसके बाद तीन कुल, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल अऊदु बिरब्बिल फलक, कुल अऊदु बिरब्बिन नास, ये पढ़ें अपने हाथ दोनों हाथों में फूके, फूकने के बाद सारे जिस्म पे उसको मल ले। उसके बाद ये अमल दोबारा करें, लेकिन सेकेंड टाइम आप सिर्फ तीन कुल पढ़ें, आयतुल कुर्सी और आमना रसूल पढ़ने की जरूरत नहीं है। फिर थर्ड टाइम भी ऐसे ही करें, तीन कुल पढ़ें और हाथ में दम करके सारे जिस्म पे मल ले और जो सोने की दुआ है वो दुआ पढ़ के सो जाएं। और खुसूसी तौर पर सोने के बाद वो सोते वक्त ये दुआ जरूर पढ़ें, बिस्मिल्लाह अल्लाह के नाम के साथ, वदअतु जंबी, अल्लाहुम्मग़फिर ली ज़म्बी, और वख़्सा शैतानी, वफुक्का रहानी, वजअलनी फिन नदा अल आला। इसके माने यह है, अल्लाह ताला तेरे नाम से मैं सोने जा रहा हूं, मैंने अपना पहलू तेरे नाम से रख दिया है, अल्लाह ताला तू मेरे गुनाहों को खताओं को माफ फरमा, और मेरे शैतान जो अंदर है उसको जलील रुसवा कर दे, उसको जलील रुसवा कर दे, और मेरे पास मुझे जो बंदिश वगैरह किया गया उसको तू दूर कर दे, इसको खोल दे, और तू मुझे जो ऊंचे लोग हैं अच्छे लोग निकोकारों में शुमार फरमा। तो अच्छी दुआ है, इस दुआ को पढ़ना चाहिए, और मजीद जो रुकिया की आयतें हैं उनको पढ़ें और दम करें, पानी पिए, और जो जैसे कलौंजी है, खजूर है और शहद है, इनसे भी इलाज किया करें, मुसलसल ये काम करें, इंशाल्लाह अल्लाह की मर्जी से शिफा मिलेगी। सहर की सातवीं किस्म है, जादू की सातवीं किस्म है सहर अमराद, और ये बहुत ज्यादा होता है, बीमारी वाला जादू, वो जादू जिसके जरिए से मुख्तलिफ तरह की बीमारियां आती है, जादू की वजह से बीमारियां जन्म लेती है। इसकी कुछ अलामत यह हैं कि जिस्म के किसी पार्ट में, किसी अज़ू में मुसलसल दर्द रहना, परेशानी रहना, जिस्म में किसी तरह के कोई जरासीम निकल आना, फोड़े फुंसी, उसका इलाज ना हो, मुसलसल इलाज करें, लेकिन डॉक्टर लोग देखे मुख्तलिफ मेडिकल इलाज करा रहे हैं लेकिन उसको समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या वायरस है, क्या बीमारी है, क्या परेशानी है, लेकिन जिस्म में परेशानी उसको है, कहीं फोड़ा फुंसी निकल गई है, निकल गया, और कहीं फोड़ा है, कहीं फुंसी है, या कभी कोई किसी तरह की कोई जिस्म में अलग तरह की कैफियत है, कोई चेंजेस है, कोई तब्दीली आ रही है, या उसको फिट्स की बीमारी, दौरे दौरे से आना, दौरे दौरे से आना, इसी तरह से जिस्म के अज़ू में से कोई हिस्सा बेहिस बेहरकत हरकत हो जाना, यानी उसको फारिज की बीमारी में मुब्तला कर दिया जाए, तो जिस्म के कोई हिस्सा बेहरकत हो जाए, बेहिस हो जाए, इसी तरह से मुकम्मल जिस्म ही बेहरकत हो जाए, कभी तो कुछ हिस्सा या मुकम्मल जिस्म, और एक उसकी अलामत यह कि हवा से खमसा जो फाइव सेंसेस हैं, जो सूंघना, देखना, कान से ये करना, और जो है स्मेल के जरिए से, टेस्ट के जरिए से, जायका, ये जो उसके हवा से खमसा हैं, जो सेंसेस हैं, वो काम ना करें, या तो पूरे के पूरे या बाज मुंह में रखो, कुछ भी जायका नहीं है, कुछ भी जायका नहीं है, या उसको सूंघे तो कुछ भी उसको कोई सेंट को उसको नजर ही ना आए, बदबू हो, खुशबू, कुछ भी मालूम ना हो। तो इसी तरह से कुछ इसके और अलामतें हैं, या मुख्तलिफ तरह के बीमारियों में मुब्तला हो जाएं। हाँ, बीमारियां कभी इस तरह से रूहानी बीमारियां भी होती है, और कभी जो है इंसान हालात से, माहौल से मुतासिर होके बीमार होता है, तो दोनों तरह से इलाज करना चाहिए। मेडिकली इलाज कर रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो समझ लेना कि अब कुछ सहर का, जादू जिन्नात का मामला है, अब उसको रूहानी इलाज की तरफ, कुरान की तरफ आना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ने कुरान को शिफा का जरिया बनाया है। अल्लाह ने सूरह बनी इसराइल में फरमाया, वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफा, दूसरी जगह अल्लाह ने फरमाया कुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदा व शिफा, ये कुरान जो है शिफा है,
शिफा है, कुरान के जरिए से शिफा हासिल करें, शिफा तलब किया करें। और जो गैर शरी तरीका है उसकी तरफ ना जाएं, गैर शरी तरीका है उसकी तरफ ना जाएं। जैसे कि हमने इससे पहले भी मालूम बताए हैं कि जादू का इलाज जादू से ना करें, हराम काम है हराम चीज से उसका इलाज ना करें, ये शिर्क है। जादू सीखना सिखाना कुफ्र है, और उसके जरिए से जादू के जरिए से इलाज करना करवाना ये भी कुफ्र है शिर्क है, इनसे परहेज गुरेज करना है। अब इन चीजों को जितनी तफसील के साथ हम बता रहे हैं, मकसद ये है कि हम बुराई से बच जाएं, बुराई से बच जाएं, जादू जिन्नात के असरात से बच जाएं, और जो सही चीज है उस पर अमल पैरा हो। लोग परेशान रहते हैं क्या करें, और मुख्तलिफ तरह के लोग गलत तरीके से इलाज करके लोगों को नोच नोच के खाते हैं, और इसी तरह से कुछ लोग परेशान हाल रहते हैं, समझ में नहीं आता क्या किया जाए। तो शरीयत में जब ये बातें हैं, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि कुरान और हदीस की बातों को आप तक पहुंचाएं, ये हमारी जिम्मेदारी है। दूसरी बात यह है शिर्क वो कुफुर से आपको बचाएं, इसके जरिए से ये नहीं कि जादू कैसे होता कैसे किया जाता है तो आपको ये जादू हम सिखा रहे हैं, नहीं, जादू सिखा नहीं जा रहा, बल्कि उससे रोका जा रहा है कि नहीं करना है। जैसे अमीन हादिल उम्मा, इस उम्मत के जो अमानतदार हैं, हुदैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, लोग नबी को खैर के बारे में पूछते थे, मैं नबी को शर के बारे में पूछता था कि शर क्या है, क्यों, मुखाफता अन अकाफी, ताकि मैं शर में मुबतला ना हो जाऊं, ये बुराई है ये शर है ये कुफर है ये शिर्क है, हमें पता भी नहीं है तो मुबतला हो जाएंगे ना, इसलिए बताने के लिए हम ये भी बता रहे हैं कि कुफर है जादू करना करवाना कुफर है, ये शिर्क तक ले जाता है। जादू जिस के जरिए से करते हैं, ये मैंने शुरू में बताया कि उस वक्त तक कोई जिन गलत जिन किसी इंसान की मदद नहीं करेगा जब तक उसको काफिर और मुशरिक ना बनाए। तो ये तो शर को बताया जा रहा है कि शर ये है, शिर्क के बारे में बयान किया जा रहा, उसका मतलब ये नहीं कि शिर्क करो, शिर्क आपको सिखाया नहीं जा रहा, बल्कि शिर्क से आपको चौकन्ना किया जा रहा है। तो अभी जो ये जादू जिन्नात के ताल्लुक से तफसील से बताया जा रहा है, ये बताने के लिए भाई कैसे कैसे होता था कि आप एहतियात करें, आपको एहतियात कराने के लिए, आपको परहेज गुरेज कराने के लिए किया जा रहा है, बताया जा रहा है। अब ये जो सहरे अमराज हैं, इसका इलाज क्या है, इसके इलाज कैसे करें, सहरे अमराज के इलाज उसी तरह से हमको करना है जिस तरह से सहरे तफरीक में बताया गया, कुरान के जो रुकिये की आयतें हैं उनको मुसलसल पढ़ा करें, फिर इसी तरह से शिफा वाली जो आयतें हैं उनको पढ़ा करें, शिफा वाली आयतें, खुसूसी तौर पर अय्यूब अलैहिस्सलाम के जिस्म में फोड़ी फुंसिया हो गई थी, उन्होंने ये दुआ मुसलसल पढ़ी है, तो हमें ये पढ़ना चाहिए, अन्नी मस्सनी यद्दुर व अंत अरहमुर्राहिमीन, ऐ अल्लाह ताला मुझे तकलीफ पहुंची है, तू रहम करने वाला है, तू रहम करने वाला है। तो ये मुसलसल पढ़ना चाहिए, और खुसूसी तौर पर जो शिफा की आयतें अभी मैंने पढ़ा, सूरह बनी इसराइल की जो आयत है इसको पढ़ें, कुल हुवल्लज़ीना आमनू हुदा व शिफा, ये पढ़ा करें, अल्लाहुम्मा रब्बन नास अधिबिल बास अशफि अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफा व शिफा ला युगादिरु सक़मा, ये जो शिफा वाली आयतें हैं दुआएं हैं इनको मुसलसल पढ़ा करें, मुसलसल पढ़ा करें। और जिन चीज़ों में अल्लाह ने शिफा रखी है, जमजम का पानी है, बारिश का पानी है, अजवा खजूर है, कलौंजी है और शहद है, इन चीज़ों का इस्तेमाल किया करें, घर के माहौल को नेक बनाया करें, घर से गलत चीज़ें जो हैं उनको दूर किया करें, उनको दूर किया करें, क्योंकि ये भी एक बहुत अहम चीज़ है कि घर का माहौल दीनी वाला हो, शैतान को भगाने वाला माहौल हो, शैतान को हाजिर करने वाला माहौल ना हो, क्योंकि जितना शैतान को हाजिर करने वाला माहौल होगा उतने शैतान और ज़्यादा बसेरा और अड्डा बनाएगा, इसलिए हमें इन चीज़ों से गुरेज और परहेज करना चाहिए। अब ये जो सहरे अमराज ये कैसे होता है, पहली बात, जब तक अल्लाह की मर्जी ना हो, जादूगर अपनी मर्जी से जो चाहे जिसको चाहे बीमारी नहीं दे सकता है, अल्लाह की मर्जी, सूरह बकरा की जो आयत नंबर 102 है उसमें सारी तफसीलात है, अल्लाह ने उसमें फरमाया, वमा हुम बिदारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह,
जब तक अल्लाह की मर्जी ना हो ये जादूगर अपनी मर्जी से नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं, ये हमारा ईमान और अकीदा हो। फिर उसके बाद अगर मुब्तला हो जाए अल्लाह की तरफ से आजमाइश समझकर गलत राहों पे ना जाएं बल्कि सही तरीके से इलाज करें, सब्र करते रहें। अल्लाह मुसीबत में, तकलीफ में, बीमारी में सबर करने पर बहुत बड़ा अजर रखा है। मोमिन के पैर में कांटा चुभता है उसमें सबर करता तो अजर मिलता है, बड़ी सी बड़ी बीमारी आ जाए तो अल्लाह तबरक तआला बहुत अजर देता है, जैसे कि हमने इससे पहले भी मालूम किए हैं। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको इस तमाम तरह के जादू और जिन्नात से महफूज रखें। अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको हर तरह की परेशानियों से नजात अता फरमाए। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।